अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक ऑस्ट्रेलियन पैरट की जो लड़ाई होती है तो उनका क्या इलाज होगा। अब ये देखें, ये मेरे दो पैरट हैं जोड़ा हुआ है। तो ये पिंजरे में थे तो उन्होंने एक से झगड़ा हुआ तो शदीद जख्मी है ये पैरट मेरा। ये देखें, तो इसका बेहतरीन हाल है। इसको ना पकड़ के एक अलग पिंजरे में रख दिए थे। ये देखें, शदीद जख्मी हो गया। इसको ना इस अलग पिंजरे में रखा जाएगा और ये सेफ्रॉन्स का पाउडर है जो उसके ना सर पे भी लगाएंगे। तो इसको एक अलग पिंजरे में ये इसके साथ नारे है, इसको भी अलग है यहाँ। ये आप यहाँ रखेंगे 2-3 दिन। आप अपने पैरट के बच्चों को दिखाएं जो हर वीडियोस में मैं आपको दिखाता हूँ।